आप में से अक्सर लोगों ने इस प्लांट को लगा रखा होगा। अगर आपने नहीं लगाया है तब आपको इसे लगाना चाहिए। इसका पत्ता खांसी के इलाज में यूज होता है। अगर आपको खांसी हो रही है तब आप इसके पत्ते को तोड़िए, इसे पानी से धोकर इसे मुंह के अंदर रखकर धीरे धीरे चबाना है। जो हिस्सा गले के रास्ते अंदर जा रहा है उसे जाने देना है, जो बच जाए उसे फेंक देना है। और आपको कम से कम आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। हर 12 घंटे में आपको ये काम करना है। 1 से 2 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। लेकिन हाँ, नॉर्मल खांसी जो अक्सर सर्दी जुकाम के कारण होती है। कुछ पान के पौधे का पत्ता छोटा होता है और किसी का बड़ा होता है।